ये सिर्फ 50 रुपए का प्राइम, बट ये ओरिजिनल पूरे 2000 रुपए का। तो फिर देखते इनमें से एक्चुअल में कौन सा अच्छा लगता है। प्राइस डिफरेंस तो बहुत है, ये तो ब्लाइंड टेस्ट से ही पता चलेगा कि कौन सा बेस्ट है। और मैं बता दूं, मैंने पहले कभी भी इन दोनों में से किसी को भी ट्राई नहीं किया है। कलर डिफरेंस तो बहुत है। मैं अभी ब्लाइंड फोल्ड हो रहा हूँ, कैमरामैन इनकी पोजीशन चेंज करेगा, देखते कौन जीतता है। वैसे मेरी पूरी उम्मीद प्राइम पे, क्योंकि महंगा है तो वही अच्छा लगने वाला है। देखते क्या होता है। हो गया, वेट में कंफ्यूज हूँ, इन दोनों का टेस्ट अलग आ रहा है। अरे इन दोनों का फ्लेवर ही अलग है शायद से। बताओ क्या मुझे इसका टेस्ट किसके जैसा लग रहा है। ये रूह अफ़ज़ा आता है ना, उसके जैसा लग रहा है। एंड ये मैंने इसको कहीं पे ट्राई किया है, बट मुझे याद नहीं आ रहा है कौन सा है। नहीं मुझे पता नहीं कौन सा, बट मुझे ये अगर बट मुझे कौन सा अच्छा लगा बताओ, ये वाला।